क्या आपने कभी सोचा है कि हमें छींक क्यों आती है? तो चलिए इसका साइंटिफिक कारण जानते हैं। जब हमारे नाक में धूल, धुआं, पराग या कोई और एलर्जन चला जाता है तो हमारा शरीर उसे बाहर निकालने के लिए एक डिफेंस मैकेनिज्म एक्टिवेट करता है। हमारा दिमाग तुरंत सिग्नल भेजता है जिससे हमारी नाक, मुंह और डायफ्राम एक साथ एक्टिवेट होते हैं और फिर छींक के जरिए वो अनचाही चीजें बाहर आ जाती है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि छींक की स्पीड करीब 108 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो सकती है और यह 1 लाख से ज्यादा सूक्ष्म कणों को बाहर फेंकती है। तो अगली बार जब आपको छींक आए तो समझ जाइए कि आपका शरीर आपकी रक्षा कर रहा है। और हाँ, छींकते समय मुंह पर हाथ या रुमाल रखना ना भूले। धन्यवाद।